वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। आज एक वूफर या फिर आप इसको साब वूफर बोल सकते हो, ये 8 इंच का है। इसके बारे में बात करेंगे और इसका साउंड टेस्ट भी ये डाब ऑडियो का है। हाई बेस्ट क्रिस्टल क्लियर नेचुरल साउंड द पावर ऑफ एंटरटेनमेंट, ऐसा कुछ लिखा हुआ है। हाई फाई साउंड, ये 8 इंच का आता है। और इसका जो इंस्टाग्राम पेज है वो शेयर करो डाब, ऐसा कुछ है, आप जाके फॉलो कर सकते हो। इस पे लिखा हुआ है ब्लू 100। ये 100 mm इंटू 20 mm का मैग्नेट साइज का आता है। इसका कौन ब्लू कौन है। और इधर लिखा हुआ है मैन्युफैक्चरर बाय मॉडर्न एंटरप्राइजेस, 32 ओल्ड लाजपत राय मार्केट नियर दिल्ली। इस पे MRP 1699 है, लेकिन ये आपको 620 में मिल जाएगा। फ्लिपकार्ट पे है। कस्टमर केयर नंबर इसका दिया हुआ है, वहाँ कॉल करके भी आप पता कर सकते हो। फटाफट इसमें से स्पीकर को निकाल लेते हैं। इसका पैकिंग कुछ ऐसा था, इसमें थर्मोकोल था, वो मैंने हटा दिया क्योंकि वो तो बहुत पुराना हो चुका, वो अभी मिल भी नहीं रहा है, कहाँ रख दिया। इसको निकाल लेते हैं। देखिए ऐसा कुछ प्लास्टिक पैकिंग था इसमें, मैंने फिर ऐसा ही लगा दिया इसको। लेकिन ये मत समझिए कि ये नया है, पुराना ही है, मैं चला रहा था इसको। और इसमें जो कंपनी ने डिटेल्स दिया था कि ये 20 हर्ट्ज से लेके 20 किलो हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी को कवर करेगा, ये बिल्कुल भी नहीं करता है। हाई फ्रीक्वेंसी इसमें नहीं आता है और लो भी ज़्यादा नहीं आता है। इसका जो बेस है ये लाउड बेस निकालता है, इसको आप मिड बेस बोल सकते हो। और इसका कनेक्टर थोड़ा लो क्वालिटी का है, लेकिन चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पीछे इसका देख सकते हो मैट फिनिश दिया गया है, ब्लैक कलर का, काफ़ी अच्छी दिखती है। इसको मैंने बाई किया था फ्लिपकार्ट से 630 रुपया में। 2021 का मॉडल है, ये अक्टूबर महीने में मैंने ख़रीदा था। इसके पीछे जैसे लिखा हुआ है 4 and 8 ओम। मैंने इसको जब मल्टीमीटर में चेक किया तो ये 8 ओम बता रहा है। पीक पावर इसका 360 वाट है। RMS पावर इसका 80 वाट के आसपास होगा, 80 या फिर 90 वाट। और इसका वेंटिलेशन भी आप देख सकते हो, बीच में भी एक होल है और चारों तरफ भी होल किया हुआ है। कॉयल हीट होके जल ना जाए इसीलिए लगा के रखा है, ये तो काफ़ी अच्छी बात है। स्पीकर में ऐसा होल देना चाहिए जब ज़्यादा वाट का हो। और इसमें स्क्रू जो दिया है, स्क्रू होल इसमें 8 है, लेकिन 4 में काम चल जाएगा इस पर। और इसमें जो कॉन का यूज़ किया है ये काफ़ी हार्ड है और मोटी भी है। इसका जो वॉइस कॉइल है ये 1 इंच से ज़्यादा है, 1.25 इंच ऐसा होगा, लेकिन ठीक से नाप नहीं पाया। नापने के लिए इसको खोलना पड़ेगा, तब तो स्पीकर ख़राब हो जाएगा। और इसका आप स्पाइडर देख सकते हो, स्पाइडर भी हार्ड है लेकिन फ्लैट स्पाइडर है इसमें। ऊपर से भी इसका कॉन को देख लीजिए, एक ग्रीन कलर का है, काफ़ी मस्त दिखता है और हार्ड भी है, काफ़ी तगड़ा आवाज़ आता है। बेस के लिए तो अच्छा है और मीट को भी अच्छे से कवर कर लेता है। इसका जो सराउंड है ये रबर का है। कौन काफ़ी ज़्यादा जाम करता है, देख सकते हो। इसका जो डास्ट कैप है ये कपड़े का बना हुआ है और ऊपर डाब ऑडियो लिखा हुआ है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और कुछ वीडियो आप देखना चाहते हो तो ज़रूर कमेंट कीजिए। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा और कंपनी का कुछ डिटेल्स और कस्टमर केयर का नंबर, वहाँ आप पता कर सकते हो कैसे ख़रीदना है। अब इसको टेस्ट करूँगा, आप हेडफोन लगा लीजिए। इसको पहले बाहर से टेस्ट करूँगा, फिर कैबिनेट पे डाल के स्टीरियो चैनल पे भी लगाऊंगा और साब वूफर के चैनल में भी लगाऊंगा। आपको पता चल जाएगा परफॉर्मेंस इसका कैसा है। NCS का एक गाना चलाऊँगा, सुनते रहिए।
आप मैंने इसको साब वूफर की चैनल पे ऐड कर दिया, आप सुनते रहिए। आप इसको कैबिनेट पर डाल दिया। आप इसको वूफर की तरह यूज़ कीजिए, साब वूफर की तरह यूज कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा लो बेस आपको नहीं मिलेगा। अगर आप चाहते हो कि इसको साब वूफर की तरह यूज़ करें तो फिर इसके लिए आपको 4 डॉट बैंड पास कैबिनेट का यूज़ करना पड़ेगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।